गाइस सबसे पहले ये इंस्टाग्राम की वीडियो देखो, उसके बाद इस वीडियो की फनी कमेंट्स पढ़ेंगे। लेट्स गो। क्या आप चिकन खाते हो? जी बिल्कुल खाता हूँ मैं तो चिकन। अच्छा, और आप खाते हो? नहीं दीदी, मैं नहीं खाता चिकन। क्यों नहीं खाते हो? दीदी मैं क्या, किसी को नहीं खानी चाहिए चिकन। देखो उनके अंदर भी जान होती, वो भी प्राणी होते हैं। अगर हम आज चिकन खाएंगे तो कल को हमें जहन्नुम में जाना पड़ेगा। अच्छा, तो फिर आप क्या खाते हो? दीदी मैं तो बस चिकन की तरह खाता हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। नर्क में मिल बेटा, गुलाब जामुन नहीं चाशनी पीते हैं। दीदी मैं तो बस चिकन की तरी खाता हूँ।